हेलो दोस्तों, क्या आपकी IFP वॉशिंग मशीन पर H260 एरर आ रहा है? इसका मतलब है कि पावर सप्लाई हाई है और मशीन अपने आप को प्रोटेक्ट कर रही है। क्विक फिक्स के लिए मशीन को बंद कीजिए और हमेशा वोल्टेज स्टेबलाइजर यूज कीजिए। अगर एरर बार बार आए तो हो सकता है PCB डैमेज हो चुका हो। चिंता मत कीजिए, अर्बन सर्विस कंपनी के एक्सपर्ट टेक्नीशियंस आपके घर पर ही रिपेयर सर्विस देते हैं। कॉल 9019349170 या विजिट urbanservicecompany.live. Call Karen 9019349170. You visit KarenUrbanServiceCompany.live.